आज दोस्तों हम बना रहे हैं दूध जलेबी। मतलब वो खाना, ये देखो मैं जलेबी लेके आया हूँ। देख लो ध्यान से। ये जलेबी है और ये हमारा जानी। इसने मुझे देख लिया खाते पीते हुए। अब ये मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा भाई। देख लो। हालांकि कुत्तों के लिए मीठा बंद होता है। अब ये देखो मैं जा रहा हूँ, ये मेरे पीछे पीछे आएगा। हम आएगा जरूर। पर मैं इसे बाद में दूंगा। अगर लाइक करोगे तो दिखा दूंगा कि मैंने इसे कितना खिलाया। देखो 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 मेरा कैसे मुझे फॉलो करता है। हर एंगल में आपको देखने को मिलेगा। देखो आ गया। क्या मैं इसे मीठा खिला सकता हूँ? गाइस कमेंट करो।